A very pleasant morning to all the students of class 9. Today we are going to start with our new section, that is factorization of polynomials, and eventually we will move towards the factor theorem. Okay, in the previous videos we have learned about the remainder theorem, and here before moving further I just want to give you a quick revision of the remainder theorem, because you will see that the factorization of polynomial or the factor theorem and remainder theorem and the zeros, ठीक है ना, जितने भी आपने concept अभी तक polynomial में पढ़े हैं, these all are interrelated and linked with each other, okay? एक concept का दूसरे concept में use है, therefore हर एक concept आपको clearly understood होना चाहिए. In case you have problem with the any theorem, if you have subscribed the channel, you will get the playlist and you can go through the previous videos. Okay, it is very much beneficial for you in this online session of classes. So, moving further, factorization of polynomial से पहले, just अगर हम remainder theorem को देखें, okay? तो remainder theorem हमारी क्या थी? Just it is a revision. So, ये आपको अभी notes में करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. Because you have clearly made the notes of these. So, remainder theorem की अगर बात करें, तो क्या थी हमारी remainder theorem? That, if there is a polynomial Px, है ना? Px polynomial था, and we have x minus a as the divisor, है ना? इससे हम divide कर रहे थे, x minus a as the divisor, we can name it as Qx, ठीक है? मैंने इसको Qx name कर लिया. X minus A. So we have that PA is the remainder. A is any real number, therefore PA is the remainder. Hai na? Remainder of polynomial PX. PX ka remainder ho raha tha. Theek hai na? Matlab PX ko jab divide kar rahe the ek linear polynomial X minus A se, then PA is the remainder of polynomial for any real number A, and basically the real number A is the zero of this polynomial, है ना? जो A था, A is zero of this polynomial, क्योंकि A minus A, x की जगह A put करूँ तो zero जाएगा ना ये polynomial, तो और zero निकालने का, इस polynomial के zero निकालने का तरीका basically क्या था? To put this polynomial equals to zero, है ना? So the polynomial, according to the remainder theorem, हमारा ये equation आ रही थी, Px is equals to your x minus a, okay, just let it as gx, okay, इसको gx consider करो आप, gx, ठीक है, because I am using the particularly terms to make you understand the clear concept clearly. So therefore मैंने इसको gx मान लिया और ये qx हो गया plus rx, ऐसी equation आ रही थी. It means to make you clearly understood, मैंने remainder को remainder polynomial, जो आपका remainder बच रहा है, ठीक है ना, वो constant polynomial भी हो सकता है. So the remainder is considered as rx and qx is basically your quotient and x minus a is your divisor. ठीक है, तो ये इक्वेशन थी ना, डिविडेंड इज इक्वल्स टू डिवाइजर इनटू कोशेंट प्लस रिमाइंडर. ओके, दिस इज दिस. सो इन केस ये आपका रिमाइंडर थ्योरम से आपको मिल रहा था, इन द रिमाइंडर थ्योरम आपने ये सीखा था. ओके, इन केस यू हैव आर एक्स इज इक्वल्स टू जीरो, इट मीन्स यू गॉट रिमाइंडर इज इक्वल्स टू जीरो, रिमाइंडर ऑफ द पॉलिनोमियल पी एक्स इज इक्वल्स टू जीरो. तो ये इक्वेशन कैसी हो जाएगी? पी एक्स इज इक्वल्स टू x माइनस ए इंटू क्यू एक्स. ठीक है, ये इक्वेशन ऐसी हो जाएगी. एंड इन दिस केस x माइनस ए, जब ये ऐसा हो जाए तो x माइनस ए इज फैक्टर ऑफ पी एक्स, है ना, फैक्टर ऑफ पी एक्स. ऑल्सो क्यू एक्स इज ऑल्सो, क्यू एक्स इज फैक्टर ऑफ पी एक्स, दोनों ही पी एक्स के फैक्टर होंगे ना. इसको आप सिंपल समझ लीजिए, रियल नंबर एग्जांपल से, नेचुरल नंबर्स का बहुत छोटा सा एग्जांपल लेके समझा देती हूँ. 15 इज इक्वल्स टू 5 मल्टीप्लाई बाय 3 होता है, ठीक है ना, तो 5
क्योंकि कम्प्लीटली डिवाइड करता है 15 को, कुछ भी रिमाइंडर नहीं होता, रिमाइंडर जीरो होता है जब 5 15 को डिवाइड करता है. तो देयरफॉर 5 इज कॉल्ड एज द फैक्टर ऑफ 15. सिमिलरली 3 जब डिवाइड करता है 15 को तो कुछ भी रिमाइंडर नहीं होता, देयरफॉर 3 इज कॉल्ड एज द फैक्टर ऑफ 15. दैट इज द केस हेयर. व्हेन यू गेट द रिमाइंडर एज जीरो ऑफ अ पॉलिनोमियल एंड पॉलिनोमियल इज एक्सप्रेस्ड इन द फॉर्म ऑफ दिस डिवाइजर इन टू क्वेश्चेंट, है ना. सो दीज आर बेसिकली द फैक्टर ऑफ पॉलिनोमियल. ओके, सो रिमाइंडर थ्योरम से आपने सीखा द जीरोज, द फैक्टर्स एंड हाउ टू फाइंड द रिमाइंडर. बेसिकली रिमाइंडर थ्योरम से आपने सीखा कि हाउ टू फाइंड द रिमाइंडर. एंड देयर इफ रिमाइंडर इज जीरो, यू आर गेटिंग रिमाइंडर एज जीरो, देयरफॉर यू गेट द एक्स माइनस ए एज फैक्टर. सो अंडरस्टैंडिंग बाय अंडरस्टैंडिंग दिस, नाउ आई एम गोइंग टू राइट द स्टैंडर्ड डेफिनेशन ऑफ फैक्टर थ्योरम फॉर यू, एंड द डेफिनेशन विल बी क्लियर टू यू इन अ मिनट, इन अ सेकेंड. ओके, जैसे ही आप रीड करेंगे डेफिनेशन आपको खुद क्लियर हो जाएगी, बिकॉज मैंने उसका एक्सप्लेनेशन ऊपर दे दिया है. नाउ सी द डेफिनेशन ऑफ फैक्टर थ्योरम, हाउ वी डिफाइन द फैक्टर थ्योरम. सो हेयर इज योर फैक्टर थ्योरम. If Px is a polynomial of degree n greater than equals to 1, okay, Px is a polynomial of degree n greater than equal to 1 and A is any real number, then x minus a is a factor of Px if Pa is equals to 0. Okay, x minus a is called as the factor of Px if Pa is equals to 0 and Pa is basically the रिमाइंडर, है ना, जो हम निकालते हैं विद द हेल्प ऑफ रिमाइंडर थ्योरम. हमने देखा है कि x माइनस ए जब आपका डिवाइजर है तो पी ए आप रिमाइंडर कैसे निकालते हैं, बिकॉज यू पुट द ए पी ए हेयर एंड ए इज एनी रियल नंबर, पी ए इज इक्वल टू जीरो आपको मिलता है, बट इवेंचुअली ए इज वॉट, ए इज द जीरो ऑफ दिस पॉलिनोमियल, है ना, ए इज द जीरो ऑफ दिस पॉलिनोमियल, क्योंकि ए माइनस ए इज इक्वल टू जीरो हो जाता है. वो आपने रिमाइंडर थ्योरम से अंडरस्टैंड किया है, ठीक है. सो देयरफॉर इफ पी एक्स इज अ पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री एन ग्रेटर देन इक्वल टू वन एंड ए इज एनी रियल नंबर, देन एक्स माइनस ए इज फैक्टर ऑफ पी एक्स इफ पी ए इज इक्वल टू जीरो. सेकेंड, इफ पी ए इज इक्वल टू जीरो, अगर ए आपके पास कोई रियल नंबर है और आपने वो पॉलिनोमियल पी एक्स में पुट किया एंड यू गेट द पॉलिनोमियल एज जीरो, then you will say that x minus a is a factor of px. Means both side वो क्योंकि same ही बात है दोनों side से, और both side आपको इसका use करना है, ठीक है ना, दोनों side से use होगी. इसका मतलब आपको ये understandable होना चाहिए, आपको ये ध्यान होना चाहिए कि अगर pa is equals to 0 है, it means x minus a is a factor of px. मतलब अगर आपका ये है ना something that roughly ये rough कंसिडर करना, अगर आपका ये है ना कि पी वन बाय टू इज इक्वल्स टू जीरो आ गया किसी पॉलिनोमियल के लिए, पी वन बाय टू इज इक्वल्स टू जीरो आ गया किसी पॉलिनोमियल के लिए, देन यू विल से दैट एक्स माइनस वन बाय टू इज फैक्टर, ठीक है ना, एक्स माइनस वन बाय टू इज अ फैक्टर, बिकॉज ये आपका क्या है ए एंड एक्स माइनस ए आपका फैक्टर बन जाएगा. दिस इज द केस. ओके, सो after this factor theorem, I'm taking an example for you. The example is, check whether x plus 2 is a factor of this polynomial. ठीक है, x plus 2 is a factor of this polynomial. It means कि इसकी जो 0 है, ठीक है ना, मुझे चेक करना है कि ये linear polynomial इस cubic polynomial का factor है या नहीं. It means linear polynomial की 0 जो है ना, वो पुट करने पर मुझे ये कम्प्लीटली ज़ीरो मिल जाना चाहिए. फैक्टर तभी होगा ना, देखो एक्स माइनस ए तभी फैक्टर हुआ था ना जब यहाँ पर ये आपका पी एक्स जो था, मतलब इसकी रिमाइंडर जो था वो ज़ीरो था, है ना, तभी एक्स माइनस ए फैक्टर हुआ था ना. और आपका बेसिकली पी ए ज़ीरो हो जाना चाहिए, पी ए ज़ीरो हो जाना चाहिए, मीन्स रिमाइंडर ज़ीरो हो जाना चाहिए, ठीक है. सो what we will do, we will find the 0 of x plus 2. Now 0 of x plus 2 is minus 2. ठीक है ना, minus 2 है. So let px is equals to
अगर हम पॉलिनोमियल को कुछ नेम दे देते हैं, पी एक्स, जी एक्स, जो कुछ भी, सो इट विल बिकम ईजियर फॉर अस टू डू द सॉल्यूशन. पी एक्स इज इक्वल्स टू दिस, सो पी माइनस टू इज इक्वल्स टू माइनस टू क्यूब प्लस थ्री माइनस टू स्क्वायर प्लस फाइव मल्टीप्लाई बाय माइनस टू प्लस सिक्स. यू विल गेट माइनस एट, दिस विल बी प्लस ट्वेल्व माइनस टेन प्लस सिक्स. एंड सॉल्विंग दिस यू विल गेट बेसिकली दिस इज 18 एंड दिस इज 18, माइनस 18 प्लस 18 यू विल गेट जीरो. सो पी माइनस टू इज इक्वल्स टू जीरो. देयरफॉर देयरफॉर एक्स एक्स प्लस टू इज अ फैक्टर ऑफ पी एक्स. ठीक है ना, एक्स प्लस टू बेसिकली एक्स प्लस टू मतलब आप ये देखिए, अगर मैं इसको जनरल फॉर्म में एक बार और एक्सप्लेन कर दूं, अगर ये ए है ना, मैंने इसको ए मान लिया, मतलब मेरा पी ए इज इक्वल्स टू जीरो आ गया. ठीक है, तो पी ए इज इक्वल्स टू जीरो आने पर अकॉर्डिंग टू फैक्टर थ्योरम आपने कहा इफ पी ए इज इक्वल्स टू जीरो इफ एक्स माइनस ए इज अ फैक्टर ऑफ पी एक्स. है ना, एक्स माइनस ए इज अ फैक्टर ऑफ पी एक्स. इट मीन्स एक्स माइनस ए फैक्टर होना चाहिए पी एक्स का. दैट इज एक्स माइनस ए क्या है, माइनस टू, दैट इज दिस, है ना, ये दैट इज एक्स प्लस टू इज अ फैक्टर. सो ये नेगेटिव और पॉजिटिव साइन का थोड़ा आपको ध्यान रखना है, और वो आपको स्पेशली रखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी अगर आपने कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से अंडरस्टूड किया होगा तो. ओके, सो दिस इज दिस द फैक्टर थ्योरम. अंडरस्टैंड द फैक्टर थ्योरम एंड गो थ्रू दिस एग्जाम्पल. एंड इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम जस्ट टेल मी इन गूगल क्लास रूम. ओके, सो क्लास 9, टूडे यू हैव लर्न अबाउट द फैक्टर थ्योरम. इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट थ्योरम ऑफ पॉलिनोमियल्स. एंड जस्ट गो थ्रू दिस वीडियो एंड गो इफ यू इन केस यू हैव डाउट इन रिमाइंडर थ्योरम, गो थ्रू दैट वीडियो ऑल्सो. एंड यू विल ट्राई एक्सरसाइज 2.4 क्वेश्चन नंबर 2. यू विल ट्राई क्वेश्चन नंबर 2 ऑफ एक्सरसाइज 2.4 विच इज सेइंग यूज द फैक्टर थ्योरम टू डिटरमाइन वेदर जी एक्स इज अ फैक्टर ऑफ पी एक्स इन ईच ऑफ द फॉलोइंग केसेस. मतलब हमने यहाँ पर ये जो एग्जाम्पल मैंने अभी किया, ये मैंने चेक ही तो किया था, डिटरमाइन किया था ना कि वेदर अ गिवन पॉलिनोमियल इज अ फैक्टर ऑफ द अदर पॉलिनोमियल पी एक्स और नॉट. सो द सिमिलर क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 2 विच इज हैविंग 3 पार्ट्स एंड यू विल कंप्लीट दिस क्वेश्चन नंबर 2 in today class work. Okay, so in the next video we will learn to use the factor theorem for factorization of polynomials. ठीक है ना, factor theorem का use करके हम factorization करेंगे of the polynomials of degree 2 and degree 3, means quadratic and cubic polynomials का factorization हम सीखेंगे in the next video, which we will do by two methods, by splitting method and by फैक्टर थ्योरम, बाय यूजिंग फैक्टर थ्योरम. ठीक है, दो तरीकों से सीखेंगे, वी कैन यूज आइदर. सो दिस इज ऑल फॉर टुडे क्लास एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग. बी हेल्थी, बी सेफ एंड एंजॉय लर्निंग फ्रॉम होम.